नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है राजू बाइक मैकेनिक यूट्यूब चैनल पे। इस वीडियो में आपको तो होंडा सीडी 110 का इंजन है। तो मैंने इंजन ओपन कर रखा है। यहाँ पे इंजन का जितना भी पार्ट्स है वो मैंने यहाँ पर इंस्टॉल कर रखा है, तो अच्छी तरह से क्लीन करके तो अभी इंजन को फिटिंग कर रहा हूँ। तो फुल इंजन फिटिंग कर रहा हूँ। तो ये इसका सिलेंडर किट है और ये हेड है और ये लेफ्ट राइट साइड का चैम्बर है, ये क्लच कवर है। तो ये जितना भी पार्ट्स है मैं यहाँ पर लगा रखा है, ये इंस्टॉल कर रखा है। ये गेयर बॉक्स वगैरह जितने पार्ट्स, ये मैन साइड का चैम्बर है, राइट साइड का, लेफ्ट साइड का सॉरी। तो अभी इंजन को मैं फुल इंजन फिटिंग कर रहा हूँ, तो आपको ए टू जेड तक इस वीडियो में जानकारी दूंगा किस तरह से फिटिंग करना है। तो दोस्तों, मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो पसंद है वीडियो लाइक करें और शेयर करें, बेल आइकन नोटिफिकेशन ऑन कर लें। तो दोस्तों, इस ये गेयर बॉक्स है, इस गेयर बॉक्स के अंदर मैं दो गरारी चेंज कर रहा हूँ। तो ये एक ये गरारी है, 21 टीथ की गरारी है और ये एक 19 टीथ की गरारी है। ये मैं हीरो की जेन्युइन गरारी जो लगा रहा हूँ। ये जो इसमें 17 टीथ की गरारी है, इसमें 190 रुपये MRP है और ये इसका पार्ट नंबर है यहाँ पर। और दूसरी है ये 21 टी गरारी है, इसकी MRP है 210 रुपये MRP है। इस गरारी को मैं फिटिंग करूँ तो ये है पैशन एक्सप्रो के होंडा 110 सी डी 110 में लगती है। तो दोस्तों, वीडियो को एंड तक बनाए तो वीडियो कर
दोस्तों ये होंडा CD 110 सीसी बाइक है। तो इस बाइक का इंजन नया इंजन बनाया है। तो इस इंजन के अंदर मैंने क्रैंक और सिलेंडर ब्लॉक, हेड का काम, क्लच पे टाइम चेंज सब इसमें नया डाला है। तो इसको देखते हैं। बहुत से कस्टमर कहते हैं इंजन बनाने पर साउंड शोरूम जैसे नहीं बनता है। तो इस बाइक को मैंने अभी इंजन बनाया, तो देखते हैं इसका साउंड इंजन बनाने के बाद शोरूम कंडीशन इसका साउंड बना है कि नहीं। तो बाइक को करते हैं स्टार्ट, तो देखते हैं इसका साउंड कैसे बना है। तो मैं करते हैं बाइक को स्टार्ट। आप स्टार्ट है बाइक। अभी इसका साउंड है वो आप चेक कराते कैसे साउंड है। अभी स्टार्ट है बाइक। तो बाइक के अंदर, इंजन के अंदर कोई भी किसी प्रकार का साउंड नहीं है, बिल्कुल साइलेंट है। शोरूम कंडीशन जैसे साउंड बन गया है, तो बहुत अच्छा साउंड बना है। तो इसमें थोड़ा सा टेपिट है वो लूज है, इसके साउंड आ रहा है। तो टेपिट में इसके बाद में दमा होने के बाद इसको टाइट करूँगा दोबारा। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल में पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन करें, तो कि आपकी जब भी मैं वीडियो अपलोड करता हूँ आपको सबसे पहले आपके पास पहुँचे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतने, नेक्स्ट वीडियो फिर मिलते हैं, तब तक जय हिंद।